নেশামুক্ত করতে জিরো টলারেন্স নীতি দার্জিলিং জেলা পুলিশের সেই মতো শুক্রবার খড়িবাড়ির নেপাল সীমান্তে মাদক হাতবাদলের আগে মাদক পাচার রুখল খড়িবাড়ি থানার পুলিশ ঘটনায় গ্রেপ্তার দুই পুলিশ সূত্রের খবর কালিয়াচক থেকে মাদক এনে পানি ট্যাঙ্কির গন্ডগোল জোতে মাদক হাতবাদলের সঙ্গে পাঁচশো গ্রাম ব্রাউন সুগার সহ চার লক্ষ টাকা উদ্ধার করা হয়েছে ঘটনায় কালিয়াচকের দীপক মণ্ডল পানি ট্যাংকের মোহাম্মদ শাবিরকে গ্রেপ্তার করেছে পুলিশ এসডিপিও নকশালবাড়ি आशीष কুমার জানান সীমান্ত এলাকায় মাদক দ্রব্য ঘটনা রয়েছে তারপরেও জেলা পুলিশ সব সময় মাদক মুক্ত করতে বদ্ধপরিকর ধৃতদের আগামী কাল শিলিগুড়ি মহকুমা আদালতে তোলা হবে আজ এই এরিয়া মে খড়িবাড়ি পিএস টিম রেড किया उसके अंदर कालिया चौक से एक आदमी 511 ग्राम ब्राउन शुगर लेके आया था इधर एक सबीर नाम के लोकल आदमी को सप्लाई किया उसने तो सबीर के घर से ही 511 ग्राम ब्राउन शुगर का रिकवरी हुआ है इसके साथ ही चार लाख रुपया कैश भी मिला है तो ये अडीबाडी टीम का और दार्जिलिंग पुलिस टीम का एक अच्छा एफर्ट है अच्छा रिकवरी है धन्यवाद क्षेत्र में तो बहुत शुगर का हो रहा है बॉर्डर एरिया है तो हमेशा से थोड़ा स्मगलिंग थोड़ा ज़्यादा रहा है लेकिन अभी दार्ज, एंटी ड्रग्स जो कैंपेन दार्जिलिंग में चल रहा है कंटिन्यूसली तो हर महीने काफ़ी केस हो रहा है पूरी सप्लाई चेन पे स्मगलर से लेकर के पेडलर्स से लेकर के और जो इसके मैन्युफैक्चरर्स तक हैं सबको ढूंढने का पूरा कोशिश किया जा रहा है तो यही हमारा एफर्ट रहेगा कि धीरे धीरे खोड़ीवाड़ी एरिया को नारकोटिक्स से और ड्रग्स के फ्री किया जा सके ठीक है